हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। मेरे चैनल माई टेक्निकल वर्ल्ड में आपका स्वागत है। मैं आपको आज बॉक्स का मैं जो साउंड नहीं फेंकता मैं आपको ठीक करके दिखाऊंगा कि बॉक्स में क्या प्रॉब्लम है और क्या क्या प्रॉब्लम है। मैं उसे ठीक करके आपको बताऊंगा। ठीक, चलिए आप ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं करते हुए आपका वीडियो करते हैं आप शुरू। फ्रेंड्स, पहले मैं आपको चला के बजा के दिखाता हूँ कि बज रहा है। मैं इसे पीछे को ऑन कर देता हूँ। देखिए मैं ऑन कर दिया हूँ। देखिए गाना बज रहा है। देखिए मेरे फ़ोन का गाना बज रहा है। अब मैं देखिए साउंड ज़्यादा नहीं फेंक रहा है, देख सकते हैं। देखिए मैं यहाँ साउंड फुल कर देता हूँ। देखिए ये फुल साउंड है और ये साउंड इधर घूम रहा है, ये इधर नहीं घूम रहा है, इतना ही साउंड फेंक रहा है। फिर ये मैं फुल ये इतने ही। देखिए बेस भी फेंक रहा है पर साउंड नहीं फेंक रहा। तो चलिए मैं इसे खोल के दिखाता हूँ कि ये साउंड प्रॉब्लम कैसे हम इसको ठीक कर सकें। चलिए तो मैं इसे अपने आपके सामने खोलता हूँ। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं इसे खोल देता हूँ। पहले मैं इसके आगे हिस्से पहले खोल देता हूँ। आपको इस तरह मैं इसे खोल देता हूँ। देखिए मैं खोल चुका हूँ। अब आपको इसके इस पोर्शन को खोल देना है। अच्छी तरह से आप इसे खोल दीजिएगा। आप इसे खोल दीजिएगा। ये प्रॉब्लम साउंड नहीं आने का प्रॉब्लम एक तरह से कार्बन बैठ जाता है फिर भी हो जाता है, या फिर इसका वॉल्यूम इसका भी प्रॉब्लम होता है। बहुत ऐसे देखते हैं कि इसका भी प्रॉब्लम होता है, ज़्यादा पुराना हो जाता है तो कार्बन बैठ जाता है और ये काम नहीं करता है, साउंड काम नहीं करता है। देखते हैं मेरा क्या प्रॉब्लम है। तो मेरा यहाँ देख रहे हैं साउंड, ये देख रहे हैं मेरा ख़राब है ये वाला। आप देख सकते हैं यहाँ पर काला हो गया है और ये देख रहे हैं। पर मेरा ये ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, मैं इसे ठीक कर सकता हूँ। कैसे? तो यहाँ देखिए दो गो है जो ये आपको इस सोल्डिंग ये बीच से हटा देना है सोल्डिंग करके, और ये बीच में आपको सटा हुआ है ये दोनों, तो इसको आपको आप हटा देना है अच्छी तरह से। देखिए इसे आपको हटा देना है। तो पहले मैं इसे सोल्डिंग करके मैं इसे हटा देता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए मैं इसे सोल्डिंग कर देता हूँ, अच्छी तरह से इसको हटा देता हूँ सोल्डिंग करके। फ्रेंड्स देखिए मैंने इसे सोल्डिंग करके यहाँ पर से हटा दिया है। देखिए अच्छी तरह से आपको भी इसे करके हटा देना है। और फिर मेरा क्या प्रॉब्लम है, अब मैं शायद ये काम कर सकता है पर मैं आपको पूरा बताऊंगा कि ये कहाँ कहाँ प्रॉब्लम हो सकता है। साउंड प्रॉब्लम है तो आपका बॉक्स में कैसे ठीक हो सकता है। देखिए और फिर ये मेरा वायर छूटा हुआ था, तो ये वायर में अच्छा से आपको ये देखना है कि ये सब में प्रॉब्लम होता है, तो इसे आपको ब्लेड से या कोई पिन से इसे अच्छा से ऐसा करके छील देना है और फिर आपको ये अच्छी तरह से लगा देना है, इस तरह कर देना है। फिर आपको देखिए ये मेरा तीनों फ्री हो गया है। फिर आपको क्या करना है, ये आपका यहाँ से का काम ख़त्म हो गया है। फिर इसको आपको सेट कर देना है, इस तरह करके आपको फिर से यहाँ पर सेट कर देना है। तो मैं इसे सेट कर देता हूँ। फ्रेंड्स देखिए मैंने इसका नट कस दिया है। अब मैं इसे यहाँ पर इसकी जगह पर अच्छी तरह से फिट कर देता हूँ। तो इसे मैं फिट कर देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स ये अच्छी तरह फिट हो गया है। अब मैं इसके यहाँ तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं निकला। अब मैं इसे पीछे तरफ चेक करता हूँ, ये पोर्शन मैं इसे पहले खोलूँगा फिर मैं आपको दिखाऊँगा कहाँ कहाँ प्रॉब्लम हो सकता है अगर साउंड नहीं आया तो। चलिए मैं इसे आपको खोल के दिखाता हूँ। मैं इसे खोल देता हूँ पहले, आप भी इसे अच्छा से खोल दीजिएगा। फ्रेंड्स फिर मैं इसे सारे नट इसका मैं खोल चुका हूँ, देख सकते हैं। फिर आपको क्या करना है, इसे खोल देना है अच्छी तरह से। ध्यान रखिए ये वायर आपको कहीं का टूट ना जाए, ये बात का आपको अच्छा ध्यान रखना है। देखिए वायर तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स आप देख रहे हैं कि यहाँ पर क्या क्या प्रॉब्लम है। देखिए फ्रेंड्स ज़्यादातर साउंड प्रॉब्लम में क्या होता है, ये जो आप किट देखते हैं, ये जो किट आप देख रहे हैं, ये किट ये 1 2 3 ये तीनों किट आपको ध्यान से चेक करना है कि कहीं उड़ा हुआ तो नहीं है। देख सकते हैं फ्रेंड्स ये किट 1
2 3 ये 3 किट। ये किट क्या होता है, ख़राब होने के कारण, जलने के कारण हमारा बॉक्स साउंड नहीं फेंकता है। तो इसे आपको चेक कर देना है कि यहाँ जला है। तो मेरा यहाँ तो जला हुआ नहीं है, देख सकते हैं फ्रेंड्स, मेरा यहाँ सब ठीक है, मेरा यहाँ जला हुआ नहीं है। ये आपका जला होगा तो ये इसका 6 पिन नाम है। आप कहीं भी दुकान में, इलेक्ट्रिशियन दुकान में जाके 6 पिन वाला रजिस्ट्रेशन मांग सकते हैं, मिल जाएगा। 6 पिन वाला रजिस्ट्रेशन दीजिए तो आपको मिल जाएगा। ठीक, तो ये मेरा ठीक है, आप देख सकते हैं अच्छी तरह से। और मेरा सारा वायर भी यहाँ पर सेट है अपनी जगह से। तो आपको फिर यहाँ पर चेक करना है, फिर आपको ये चेक करना है कि आपका ये जो बड़ा बड़ा बॉक्स है ये कहीं उड़ा हुआ तो नहीं है। तो आपका पता कैसे चलेगा कि इसका नीचे जो बोर्ड है, बोर्ड का नीचे जला हुआ रहेगा। अगर वो जला हुआ रहेगा तो आपको जान लेना है कि ये किट मेरा उड़ा हुआ है। तो ये किट मेरा उड़ा हुआ नहीं है। देखिए मेरा बॉक्स एकदम ठीक है। देखिए किट एकदम ठीक है मेरा, देखिए इधर भी एकदम ठीक है। तो फिर मैं आगे जो मेरा प्रॉब्लम था, सोल्डिंग प्रॉब्लम, वो ये मैं ठीक कर चुका हूँ। ठीक, अब मैं इसे लगा देता हूँ। आपको मैं अच्छी तरह से दिखा दिया हूँ। अब मैं इसे अच्छी तरह लगा देता हूँ। और फिर आपका स्पीकर प्रॉब्लम भी हो सकता है। अगर स्पीकर आप अच्छा से हमेशा तेज़ आवाज़ में बजा के उसको फ्री कर दीजिएगा स्पीकर। तो मैं इसे कस देता हूँ, आप देख सकते हैं इसे। अब ये ठीक है। तो ये पिन सब है, पिन भी अच्छा सा अब इस तरह करके साफ कर सकते हैं कि आवाज़ जो कार्बन बैठा है वो कार्बन हट जाए और हमारा बॉक्स फुल साउंड में बज सके। ठीक, अब मैं इसका नट लगा देता हूँ। फ्रेंड्स देखिए मैं सारे नट कस दिया हूँ। अब देख सकते हैं मेरा बॉक्स अब ठीक है। और आपका ये सब अब मैं सब रिपेयर कर चुका हूँ, देख सकते हैं। और एक बात मैं आपको बता दूँ, जो इसकी वायर जला हुआ ना, अधिक मामले में क्या होता है कि वायर हमारा जल जाता है और हमें पता नहीं चलता कि साउंड फेंक रहा नहीं। वायर जलने के कारण भी हमारा साउंड नहीं फेंकता है, इसलिए हमारा बॉक्स आवाज़ नहीं दे पाता है। चलिए मैंने तो अब सब कुछ चेक कर चुका हूँ। अब मैं आपको बजा के दिखाता हूँ, इसका टेस्ट करके दिखाता हूँ। चलिए देखिए फ्रेंड्स, ये अब बन चुका है। अब मैं दिखाता हूँ आपको बजा के ये बज रहा है कि नहीं। देखिए अब मैं इसे ऑन करता हूँ। देखिए मैं साउंड कर दिया हूँ। अब मैं दिखाता हूँ आपको यहाँ साउंड बढ़ा के। देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा काम कर रहा है। तो इस तरह आप घर पे ही आप अपना होम थिएटर बना सकते हैं। साउंड प्रॉब्लम और कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप बना सकते हैं। तो इस तरह आप अपने घर पर ही होम थिएटर रिपेयर कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, तो आपको कैसे लगी वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।